मेरा भाई ये फॉर्च्यूनर में एक इंजन ऑयल बूझ खोलने के लिए मैं इतना परेशान हो जाऊंगा, मैं कभी सोचा भी नहीं था। आखिर क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, चलिए मैं बताता हूँ। सो हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम मेरा भाई, आपका छोटा भाई साजिद फिर है छोटा सा शॉर्ट वीडियो लगा। तो मेरा भाई हमेशा की तरह आज हमें सुबह में बिरयानी खाना पड़ा। और आप लोगों को तो पता ही है, जब मैं रात में पार्सल लेकर आता हूँ तब हमें सुबह में खाना पड़ जाता है। तो चलिए मेरा भाई बिस्मिल्लाह पढ़ के मैं फटाफट खा लेता हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा फाइनली खाना पीना हो गया और हम निकल गए हैं अपने गैरेज की ओर। तो चलिए चलते हैं। और मेरा भाई खाना पीना खाते खाते हमें काफी ज्यादा टाइम हो गया है। आप लोग को दिख ही रहा है हम जहाँ पे रहते हैं यहाँ अभी कोई नहीं है। चलिए कोई ना, फटाफट निकलते हैं अपने गैरेज पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली अपने गैरेज पे आए और हमको आने के बाद में हमें ये गाड़ी मिली। ये गाड़ी फॉर्च्यूनर है और इस गाड़ी को मेरे को सर्विस करनी है और मेरा भाई इसका डीजल फिल्टर भी करना है। तो चलिए फटाफट करते हैं इस गाड़ी का काम। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फटाफट इसका डीजल फिल्टर भी चेंज कर दिया और आप लोग देख ही रहे हैं मैं पंपिंग भी कर रहा हूँ और फाइनली मेरा डीजल फिल्टर का काम कम्प्लीट हुआ। तो चलिए मेरा भाई अब इसका एयर फिल्टर का कंडीशन देखते हैं कैसा है। और मैं आप लोगों को दिखा दूं, ये रहा नया वाला एयर फिल्टर जो आप लोग देख ही रहे हैं, इसका कंडीशन कैसा है। और ये रहा पुराना वाला। तो अब चलिए इसका इंजन ऑयल निकालते हैं। मेरा भाई फॉर्च्यूनर का इंजन ऑयल निकालने के लिए मैंने जैक कुछ लगाया नहीं और ऐसे ही गाड़ी के अंदर घुस गए। और मेरा भाई मैं जैक इसलिए नहीं लगाया क्योंकि गाड़ी का हाइट ही इतना ज्यादा होता है, इसके लिए मैंने जैक नहीं लगाया। और मेरा भाई आप लोगों को बताऊं, इसका ऑयल का कुछ ऐसा जगह पे है, मैं क्या ही बताऊं आप लोगों को, वो भी 14 नंबर का बोल्ट। बाप रे, मेरा भाई खुलने का तो कम चांस है लेकिन स्लिप होने का बहुत ज्यादा चांस रहता है। चलिए कोई ना, कोशिश करके फटाफट खोलते हैं। मेरा भाई हमको काफी डर लग रहा था स्लिप होने से इस बूझ को खोलने के लिए, इसके लिए मेरे को हेल्प लेना पड़ा और काफी कोशिश करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह बूझ खुल भी गया। और आप लोग तो देख ही रहे हैं, ये रहा बूझ, देख लीजिए। मेरा भाई नीचे कंप्लीट करने के बाद फटाफट मैं इंजन ऑयल डालने लगता हूँ एक अच्छा सा। तो चलिए फटाफट इंजन ऑयल को ऐड करते हैं। तो फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह इंजन ऑयल तो मैंने डाल दिया। चलिए अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो मेरा भाई ये स्टार्ट करने से पहले गाड़ी एक बार न्यूट्रल देख लेना चाहिए। तो चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। और मेरा गाड़ी ये स्टार्ट हो गया। तो चलिए मैं फटाफट चलता हूँ बाहर और देखता हूँ कोई ऑयल वगैरह लीकेज तो नहीं है, क्योंकि सर्विस की गाड़ी करने के बाद में हम लोग को सबसे पहले यही देखना पड़ता है। तो चलिए मैं फटाफट देखता हूँ। और मेरा भाई इस गाड़ी का आवाज काफी अच्छा है। तो मेरा भाई इस गाड़ी का मैंने पूरे चेकअप कर लिया, कोई लीकेज वगैरह कुछ नहीं है। और जिस बंदा को आप लोग देख रहे हैं जो वाइपर पानी ऐड कर रहा है, यह मेरा दोस्त अबूजर है। तो चलिए फटाफट इस गाड़ी को हम लोग कंप्लीट करके फटाफट इसको रवाना करते हैं। तो मेरा भाई आशा करता हूँ ये व्लॉग आप लोग काफी अच्छा लगा, तो प्लीज लाइक फॉलो बनता है मेरा भाई। फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक मेरा भाई खुदा हाफिज।